हिचकी की कई तिब्बी वजूहात में सबसे ज्यादा आम वजह बहुत जल्दी खाना खाना या कार्बोनेटेड मशरूबात पीना है, जिसकी वजह से मैदा फैल सकता है और डियाफ्राम में जलन हो सकती है। दीगर वजूहात में दर्जा हरारत में अचानक तब्दीलियां, स्ट्रेस और बाज़ अद्वियात शामिल हैं। अगरचे हिचकी आमतौर पर बेज़रर होती है और खुद ही चली जाती है, लेकिन ये बाज़ औक़ात किसी बुनियादी तिब्बी हालत की अलामत भी हो सकती हैं, जैसे कि गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज़, न्यूमोनिया और ब्रेन ट्यूमर। इसलिए अगर आपकी हिचकी 48 घंटे से ज़्यादा रहती है या इसके साथ दीगर अलामत भी हैं, तो डॉक्टर से रुजू करें।